अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं जी आप सब? तो अभी है सुबह का टाइम और मैं बेडशीट्स चेंज कर रही हूँ। और ये बेडशीट मुझे अम्मी ने गिफ्ट की थी, बहुत प्यारी है। इसके नीचे फ़ोम लगा हुआ है सारा। तो मैं वेट कर रही थी मौसम थोड़ा अच्छा हो जाए, सर्दियाँ आ जाएँ तो फिर बिछाऊँगी, काफ़ी गर्म है। तो मैंने बस अभी नई बेडशीट बिछाई। और आप लोगों को एक बात बताऊं कि मुझे एक कमेंट आया था कि आपकी सेम बेडशीट्स होती हैं। मेरे पास इतनी ज़्यादा बेडशीट्स हैं क्योंकि मैं ख़ुद भी लेती हूँ, हर बार जाती हूँ, अम्मी भी दे देती हैं। बट घर छोटा है, मैंने सिर्फ थोड़ी सी बेडशीट सामने रखी हुई है, बाकी सब पैक्ड हैं। तो यही वजह है कि आप लोगों को वही सेम बार बार देखने को मिलती होंगी। तो बट ऐसी कोई वजह नहीं है कि मैं एक ही डालती हूँ या डाली रहती हूँ, मैं रेगुलर चेंज करती हूँ। अच्छा जी, उसके बाद मैं बना रही हूँ यहाँ पे चिकन लेग्स में लेकर आई थी मेट्रो से, तो वो मैंने रख दी थी वॉश करके। तो बस अभी मैं बना रही हूँ। उनको मसाला लगा के, बना तो नहीं रही, उनको मसाला लगा कर और मैं अभी रख दूँगी फ्रीज़र में, ताकि जब फिर मेरा दिल चाहेगा मैं इसके साथ बॉयल्ड राइस या फ्राइड राइस बनाकर और इसको जल्दी से बना लूँगी। तो सबसे पहले तो मैंने इनको वॉश किया अच्छी तरह, इनका फ़ैट्स टोटली उतार दिया है। उसके बाद मैं इनके कट्स लगा रही हूँ इन पर। और कट्स इसलिए लगाते हैं कि अंदर तक जो है वो सारा मसाला चला जाए, अच्छी तरह मैरिनेट हो जाए। तो मसाला लगाकर जब आप रख लो ना तो बड़ा फ़ायदा हो जाता है कि बस जब दिल चाहे आप फ्रीज़र से निकालो और फ़ौरन बना लो। और इस वजह से मैं जो है बस इसकी मैरिनेशन भी बॉक्स के अंदर ही करूँगी, जिसमें मैंने फ्रीज़ करने में उसी में ही कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें डाला है लहसुन का पेस्ट बना लिया था मैंने, वो डाल दिया मैंने। और उसके बाद जी मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी दही, बहुत ज़्यादा नहीं, थिक सी है बिल्कुल, पानी इसमें वाटर कम है। तो थोड़ी सी मैं दही डाल रही हूँ, दही के साथ बड़ा मज़े का एक खट्टा सा टेस्ट आता है, तो वो मैं डाल रही हूँ। और इसमें जो है मैं थोड़ा सा क्रिस्पी फ्राई का मसाला डाल रही हूँ। अच्छा, मैंने आप लोगों को पहले भी ये बताया था कि मुझे ना बहुत ज़्यादा ये मसाले, पैकेट्स के जो मसाले होते हैं, बहुत शार्प टेस्ट उनका मुझे अच्छा नहीं लगता। तो मैं टेस्ट के लिए थोड़ा सा डालती हूँ, बट बहुत ज़्यादा जो है मैं नहीं डालती हूँ। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, अपने मसाले के साथ थोड़ा सा ऐड ऑन करती हूँ। तो उसके साथ मैंने नमक डाला जी, थोड़ी सी काली मिर्च डाल रही हूँ। और अगेन मसाले मैं बहुत लाइट रखूँगी, वैसे रेड मिर्च अगर डालें तो अच्छी होती है, बट मैं नहीं डाल रही हूँ। थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ इसमें, उसका बड़ा अच्छा सा टेस्ट आता है। तो रेड मिर्चें मैं इतनी ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, बल्कि डाल ही नहीं रही हूँ, बिल्कुल नहीं डाल रही। पेपरिका जो है वो मैं डालती हूँ थोड़ी सी, बहुत ही हल्की इसमें होती है, और इसमें टेस्ट होता है और कलर होता है। बाकी इसका जो है कोई ऐसा हार्मफुल नहीं है ये कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, या आपको देखने में लगेगा कलर भी आ जाएगा, बट बिल्कुल इसमें स्पाइसेस नहीं होते। और बस जी इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ। और उसके साथ मैंने डाला है इसमें थोड़ा सा केचप, और इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। इसमें कोई भी तिक्का मसाला नहीं है, कोई भी तंदूरी मसाला नहीं है, क्योंकि मसाले वगैरह बिल्कुल मना है, तो मसाले मैं डालती भी नहीं, और वैसे भी मैं इतने ज़्यादा स्पाइसेस नहीं पसंद करती। तो इस तरह की रेसिपी आप लोग अपने बच्चों के लिए भी रख सकते हैं, फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं, अपने घर के लिए, फैमिली के लिए आप बहुत ही ईजी उसको बना सकते हो। जब दिल चाहे निकाला, फ़ौरन से बना लिया। और बनाने के लिए मैं इसको बिल्कुल भी फ्राई नहीं करूँगी, मैं इसको स्टीम करके और हल्का सा ऑयल में इसको जो है वो मैं रेड कर लूँगी। और उसके साथ जी मैंने सोचा कि ये मैं आपको दिखा दूँ, फिर मुझे बिल्कुल भूल जाता है कि ये ना आप लोगों ने अगर यूज़ किया हो तो आप लोगों को पता होगा, अगर नहीं यूज़ किया तो ये सनरिच का बहुत बहुत ही अच्छा आटा है। और मैं आटे के मामले में ना थोड़ी सी ज़रा क्या कहना चाहिए, मुझे पसंद नहीं आता आटा इतना जल्दी, तो मैं हमेशा इस्लामाबाद से लाती हूँ। बट ये जब से मैंने ट्राई किया है, आप यकीन करें, इतनी सॉफ्ट और अच्छी टेस्ट वाइज रोटी होती है कि मज़ा आ जाता है खा के।
सौंफ मैंने आपको दिखाया था, मैं इस्लामाबाद से लेकर आई थी। तो बहुत अच्छे होते हैं, खाने के बाद 1-2 स्पून्स ले लें तो हाजमा भी बड़ा अच्छा हो जाता है और मुंह भी मीठा हो जाता है। तो बस ये मैंने भी बनाकर और इसको मैं रूम में ही दूँगी, ताकि जैसे इंसान खाना खाता है या आते जाते ही जो है वो 1 आध चम्मच इंसान खा लेता है खाने के बाद। सर्दियों की रातों में मूवीज़ एंजॉय करने का बहुत मज़ा आता है। आपके हाथ में 1 कप कॉफ़ी का हो या चाय का हो और उसके साथ आप मूवी एंजॉय करो, बहुत अच्छा लगता है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग है जी, मैंने बनाई है झटपट से अंडा ग्रेवी और आलू के साथ मैंने बनाई है। तो ये मैं भी दूंगी अपने हस्बैंड को लंच में और मैं ख़ुद भी थोड़ा सा ले लूँगी। तो ये झटपट बनने वाली बहुत ही यमी सी मज़े की जो है वो डिश है। और अभी चाय पीते पीते मैं करूँगी अपनी थोड़ी सी हेयर केयर। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ सरसों का तेल और इसको मैं थोड़ा सा नीम गर्म करूँगी और उसके साथ मैं इसमें डालूँगी विटामिन ई का कैप्सूल। और विटामिन ई का कैप्सूल आपको बहुत इजीली हर मेडिकल स्टोर से मिल जाता है। थोड़ा सा इसको नीम गर्म कर लें तो सर्दियों में बहुत अच्छा है। आप और वैसे भी आप गर्मियों में भी लगाते हैं तब भी आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है, बेस्ट है। तो ज़रूर ऑयलिंग किया करें अपने बालों की और सर्दियों में तो ज़रूर ही किया करें क्योंकि बहुत ही ड्राइनेस आ जाती है। और आप लोग देखें कि हम स्पेशल नहीं जा सकते कि हम रूम में जाएं, इधर बैठ के लगाएं उधर बैठ के लगाएं। तो मैं साथ साथ चाय भी पीऊँगी, अपने काम भी किचन के कंप्लीट करूँगी और यहीं पे ही मैं ठहर के जल्दी से अपनी ऑयलिंग जो है वो रूट्स में लगा लूँगी। जी तो ऑयल मैंने लगा लिया और ये सारे हैं कपड़े। तो ये अभी मैं यहीं तय करती हूँ इसलिए मैंने इधर ही रख दिए हैं सारे, ये फिर इजी हो जाता है मेरे लिए। मैं फ़ौरन कबर्ड में रख दूँगी। और इस रूम में जी हाल देखें तो ये अभी जो है चादरें मैं चेंज करती हूँ, उनको सबको मैंने चेंज करना है अभी। तो पहले कपड़े तय कर लेती हूँ। तो ये रूम भी मैंने कर लिया है सेट और ये वो रूम है जहाँ पे हम शाम के बाद बैठते हैं ज़्यादातर और सिटिंग रूम है। तो यहाँ पे हम लोग टीवी भी देखते हैं, मूवीज़ भी देखते हैं, खाना भी इंजॉय कर लेते हैं। तो ये मैट्रेस मैंने अभी डाला है और यहाँ पे टेबल थी बट ये मैट्रेस मैंने अभी डाला है क्योंकि मेरे हस्बैंड की तबीयत जब ठीक नहीं होती थी तो शाम के बाद अभी भी वो वापस आते हैं ऑफिस से तो यहीं पे थोड़ा सा रिलैक्स होते हैं, अपना काम वगैरह करते हैं। तो इंशाल्लाह ताला होम टूर बहुत से लोग कह रहे हैं मैं दूंगी। घर तो मेरा खैर काफ़ी छोटा है, इतना ही है जितना आप लोग देखते हो, बट ये कि इंशाल्लाह मैं ज़रूर दूंगी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हर चीज़ हर फैसिलिटी है और ज़रूर इंशाल्लाह ताला मैं आपको बहुत जल्द दूंगी। तो अभी है दोपहर का टाइम, काम सारे कंप्लीट हो गए हैं घर के। तो मैं अभी करने लगी हूँ अपना लंच और मैंने लंच में लिए हैं थोड़े से फ्रूट्स और फ्रूट्स के साथ जी मैं ले रही हूँ टिन के फ्रूट्स दोनों फ्रूट्स जो हैं वो मैं यूज़ कर रही हूँ। तो बहुत मज़े का लगता है मुझे ये। तो बहुत ज़्यादा होता है तो इतना तो एक टाइम में खा ही नहीं सकते और थोड़ा मीठा भी होता है, इतना नहीं खाया जाता। तो फिर मैं फ़्रेश फ्रूट्स के साथ या कोई स्वीट डिश के साथ मिक्स करके खा लेती हूँ। तो
बस इसको मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, बिल्कुल एक पिंच जितनी डालूँगी शुगर, चीनी, और उसके साथ मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी क्रीम और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। अब मैं आपको एक बात बताऊँ कि जो क्रीम होती है, फ्रेश क्रीम, जो बलाई हम उतारते हैं, मलाई होती है, बलाई कहते हैं, तो मुझे ना डॉक्टर ने भी कहा था और हिकमत में भी ये चीज़ है कि बहुत अच्छी होती है फ़ीमेल्स के लिए। वैसे तो फुल ऑफ फैट्स है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। और मैं शुरू से, मुझे क्रीम बिल्कुल पसंद नहीं थी। मैं क्रीम को मतलब देखती थी तो मुझे कहना नहीं चाहिए खाने की चीज़ है, बट मुझे अजीब सा ही वो होता था, वॉमिट टाइप की। लेकिन मैं बहुत बीमार जब रही, मुझे बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई, तो मुझे कहा गया था कि आप ना ज़्यादा नहीं तो बिल्कुल फ्रेश उतार के 1 चम्मच खा लिया करो, फ्रूट चाट पे डाल के या किसी फ्रूट पे डाल के खा लिया करो, बहुत अच्छी होती है फीमेल्स के लिए, उनके इंटरनल उसके लिए बहुत अच्छी होती है। तो मैंने उसके बाद जो है खाना स्टार्ट किया, और अब मैं अभी भी मैं डायरेक्ट नहीं खा सकती, बट इस तरह से मैं खा लेती हूँ। 1 चम्मच से कुछ नहीं होता, अगर आप बाकी अपनी डाइट कंट्रोल कर लें तो आप इजीली जो है उसको मैनेज कर सकते हैं। तो मैं इसलिए कभी कभार इस तरह से खा लेती हूँ। तो बस ये मेरी फ्रूट चाट कंप्लीट हो गई है। इसको मैं थोड़ी देर रखूँगी ताकि चीज़ें मिक्स हो जाएं इसमें। और जब कभी भी आप टिन खोलते हो, फ़ौरन उसको कंटेनर उसका चेंज कर लिया करो, क्योंकि ये फ़ौरन इसमें ज़ंग लगना शुरू हो जाता है और वो बहुत हार्मफुल होता है। तो बस इसको मैंने इसमें डाल दिया बॉक्स में, अभी मैं फ्रिज में रख दूँगी। और बस ये जब चीज़ें मिक्स हो गई हैं, मैं इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ और इसको मैं अभी जो है वो इंजॉय करूँगी। तो ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताया करें। फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, अपनी फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।